अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज है अनबॉक्सिंग एक स्प्रिंग गैस पिस्टन ईयर गन की। तो ये है आपके सामने GR800S स्नोपी का ईयर गन है, स्प्रिंगर, और वो है गैस पिस्टन में। तो चलो इसको देखते हैं। इसका जो टोटली वेट है वो है 2.6 kg और कंपनी क्लेम करती है इसका जो FPS वो है 700 FPS। तो इंशाल्लाह इसको चेक करेंगे कि ये 700 FPS 18 ग्रेन के साथ है या 16 ग्रेन के साथ है या 15-43 ग्रेन के साथ है। माशाल्लाह बहुत ही लाइट वेट ईयर गन है। तो स्प्रिंगर ईयर गन में बहुत ही मज़ेदार डिज़ाइन वाइज, और इसका जो वज़न है बिल्कुल हल्का। इस पर ये वाला माउंट लगाएंगे, 1 पीस माउंट, और इसके साथ स्कोप लगाएंगे 432 का, ये वाला। ये है गैस पिस्टन ईयर गन स्प्रिंगर में, बहुत लाइट वेट है, 2.6 kg है, स्नो पी का ये ईयर गन है। फिर जिसको चाहिए वो मुझसे फिर व्हाट्सएप पर रब्ता करे, इंशाल्लाह व्हाट्सएप नंबर में दे दूंगा। अक्सर वीडियो में मैंने दिया है व्हाट्सएप नंबर, लेकिन लोग कहते हैं कि आपका व्हाट्सएप नंबर नहीं होता, वो भी दे देता हूँ। तो इस पे स्कोप लगा के फिर इसकी टारगेट चेक करते हैं। सही है, 432 का स्कोप है। अब इसको देखते हैं कि मतलब कैसे लगता है ये। अच्छा, वो माउंट सही नहीं था, क्योंकि इस स्कोप में इस जगह की वजह से ये वन माउंट जो है उस पे एडजस्टेबल नहीं था। तो अब इसके लिए अब हम सिंगल माउंट यूज़ करेंगे। सही है, ये वाला। अच्छा, जब आप स्कोप लगाते हैं और आप चाहते हैं कि मुझे, अक्सर लोग कहते हैं कि मैं टोरट को घुमाता हूँ ऊपर ले जाने के लिए, तो वो जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो फिर आप ऐसा करें कि इसके पीछे आप छोटा सा कागज़ का टुकड़ा, मसलन ये, इसको काट के जो नीचे वाला हिस्सा है स्कोप का, इस माउंट के नीचे इधर रख के ऊपर स्कोप लगा ले, तो फिर आपके साथ जो टोरट क्लिक है वो ज़्यादा हो जाते हैं दूर टारगेट के लिए। अच्छा, स्नोफी का GR800S गैस पिस्टन में ये हमारा ईयर गन, हमने इस पे स्कोप लगाया है, इंशाल्लाह इस पे फिट हुआ है। 432 का स्कोप, इसको आप देख सकते हैं। तो 30 यार्ड पे हमने टारगेट रखे हैं, अब वो हिट करेंगे। इस पे हमने जो स्कोप लगाया है वो है 432 का, ये वाला फिक्स्ड स्कोप है। गेमो मेट से चेक करेंगे टारगेट को 30 यार्ड से।
اچھا، تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو سنو پیک GR 800S سنو پیک کا یہ اسپرنگر والا گیس پسٹن ایئر گن ہے 700 FPS کے ساتھ. اس کا جو ٹوٹلی ویٹ ہے وہ ہے 2.6 kg اور اس پہ ہم نے اسکوپ لگایا ہے 432 کا فکسڈ اسکوپ ہے اور ہم نے اس سے ٹارگٹ ہٹ کیے ہیں 30 یارڈ سے. کچھ بوتل رکھ کے اس کو ہٹ کیا ہے. تو زبردست شاٹ کیے ہیں اس ایئر گن نے. اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیزائن وائز اور اس کا جو ویٹ ہے وزن وہ بھی بہت ہی ہلکا ہے اور اس اسکوپ کے ساتھ بہت ہی مزہ کرتا ہے. تو جن لوگوں کو چاہیے انشاءاللہ وہ مجھ سے رابطہ کرے واٹس ایپ پہ 0307594414. تو یہ تھی ہمارے آج کی ویڈیو اس ایئر گن کے بارے میں. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.